Slightly chilling whine sound begins, then fades. ये बात मेरे दोस्त रोहन के साथ हुई थी कुछ हफ्ते पहले। रात के करीब 2 बजे थे। रोहन घर में बिल्कुल अकेला था। उसके पेरेंट्स बाहर गांव गए ह्यूदा। अचानक उसका फोन बजने लगा। स्क्रीन पे अननोन नंबर था। फोन रिंगिंग साउंड स्टॉप्स अब्रप्टली। उठाया उसने। हेलो। सडन साइलेंस। कोई जवाब नहीं, सिर्फ एक हल्की सांस लेने की आवाज। रोहन को कुछ अजीब लगा, पर उसने इग्नोर किया। फोन रख दिया। फुटस्टेप्स, स्लो, डेलिबरेट, ऑन क्रीकी फ्लोरबोर्ड्स। कुछ देर बाद फिर से फोन बाजा। वो ही नंबर। इस बार उसने जोर से बोला, कौन है? विस्पर, फेंट, डिस्टॉर्टेड, रोहन। रोहन की रूह कांप गई। ये आवाज उसकी तो नहीं थी। उसने तुरंत फोन काट दिया और बिस्तर में कंबल ओढ़ के बैठ गया। और फिर डोर क्रीक, वेरी स्लो, ओपनिंग। उसने सुना, उसके कमरे का दरवाजा धीरे धीरे खुल रहा है। अंदर से साइलेंस, देन अ सिंगल शार्प गास्प।